नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्नोरिंग के बारे में। अक्सर बड़ी छोटी सी प्रॉब्लम मानी जाती है लेकिन काफी परेशान कर देती है। जो लोग रूम में सो रहे हैं उनमें से कोई एक पर्सन अगर ऐसा है, स्नोरिंग कर रहा है यानी खर्राटे ले रहा है, तो बाकियों का सोना दुश्वार हो जाता है। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे आयुर्वेद में क्या रेमेडीज बताई गई हैं और इनको हम कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, ये कुछ सिंपल से टिप्स हैं, कोई बहुत बड़ी रेमेडीज नहीं है। इसमें सबसे पहले दोस्तों कमरे के एटमॉस्फेयर के बारे में कहा गया है कि कमरे की हवा जो है, एटमॉस्फेयर, वो ड्राई नहीं होना चाहिए। मतलब हवा में ज्यादा ड्राइनेस नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। तो इसके लिए आप कोई ह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं। अगर प्रॉपर आपके रूम में ह्यूमिडिटी है तो आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाना चाहिए। दोस्तों, प्राणायाम को इसमें बहुत अच्छा बताया गया है। अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आप स्नोरिंग से बचे रह सकते हैं। तो प्राणायाम को रेगुलर प्रैक्टिस करें। और जैसा कि हमारी जो वेबसाइट है उसमें कई आर्टिकल्स दिए गए प्राणायाम के बारे में, तो आप उनको फॉलो करें, प्राणायाम जरूर शुरू करें। और इससे स्नोरिंग ही नहीं बल्कि और भी कई प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाती हैं। और दोस्तों, टंग और थ्रोट से जुड़ी हुई कुछ एक्सरसाइज हैं जो कि आपको जरूर करनी चाहिए। तो इनकी अगर आप एक्सरसाइजेस करेंगे, नाक से संबंधित, जीभ से संबंधित एक्सरसाइज अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्प मिलनी चाहिए। और दोस्तों, अगर आप स्मोकिंग को अवॉइड करेंगे तो निश्चित रूप से आपको स्नोरिंग से राहत मिलनी चाहिए। और स्मोकिंग वैसे भी सेहत के लिए बहुत बुरा है, तो स्मोकिंग को छोड़ने की कोशिश करें और या फिर कम से कम मिनिमाइज करने की कोशिश करें, तो आपको इसमें राहत मिलनी चाहिए। और दोस्तों, सिरहाना जरूर लें, बहुत मोटा सिरहाना ना लें, अदरवाइज और प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। लेकिन सोते टाइम एक पतला सा सिरहाना जरूर लें। मतलब आपका जो सिर है, हेड है, उसको थोड़ा सा, जो बेड का लेवल है उससे थोड़ा सा रेज करने की कोशिश करें, तो आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये कुछ छोटे छोटे टिप्स थे जो कि आपको स्नोरिंग से छुटकारा दिला सकते हैं। तो अगर आप स्नोरिंग से परेशान हैं, आपके साथी आपके स्नोरिंग से परेशान है, तो आप ये टिप्स जरूर अपना के देखें, आपको इसमें राहत मिलनी चाहिए। दोस्तों, ये और ऐसे बहुत से टिप्स हमारी वेबसाइट onlyayurved.com पर अवेलेबल हैं। तो आप हमारी वेबसाइट को जरूर विजिट करें और इन टिप्स का लाभ लें। तो दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन और साथ जरूर शेयर करें ताकि और लोग इसका लाभ ले सकें। और दोस्तों, आज के लिए इतना इस वीडियो में। शीघ्र मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए ट्रीटमेंट को लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार।